सवेरा होते ही जंगल में सुनहरी रोशनी फैल गई। एक चिड़िया टहनियों से घोंसला बना रही थी, एक बंदर पेड़ों पर कूद रहा था और एक शेर साफ नदी का पानी पी रहा था। तीनों ने एक दूसरे को देखा और उनके बीच जिज्ञासा जगी। बंदर ने मजाक में एक फल चिड़िया की तरफ फेंका और शेर ने हल्की सी दहाड़ लगाई। तीनों धीरे धीरे करीब आए और दोस्ती की शुरुआत हुई। अचानक झाड़ियों से एक जंगली सूअर निकला और चिड़िया पर हमला करने लगा। बंदर फुर्ती से नीचे कूदा और एक लकड़ी उठाकर उसे भगाने लगा। शेर जोर से दहाड़ता हुआ दौड़ा और सूअर को डराकर जंगल के अंदर भगा दिया। चिड़िया फड़फड़ाती हुई वापस आई और तीनों एक पेड़ के नीचे बैठकर चैन की सांस लेने लगे। कुछ देर बाद नदी किनारे खेलते खेलते बंदर फिसल गया और तेज बहते पानी में गिरने ही वाला था। तभी शेर ने उसकी खींच लिया। ऊपर उड़ रही चिड़िया जोर जोर से चहकने लगी, जैसे उनकी हिम्मत बढ़ा रही हो। बंदर ने शेर की पीठ थपथपाई और मुस्कुराया। सूरज ढलते ढलते तीनों एक पत्थर पर बैठ गए। जंगल में नारंगी रोशनी बिखरी हुई थी और चारों ओर शांति थी। लेकिन रात होते ही झाड़ियों से कई चमकती आंखें नजर आने लगी। सियारों का झुंड उन्हें घेरने लगा। शेर आगे बढ़ा, अपने पंखों को फड़फड़ाती चिड़िया को और पीछे हटते बंदर को बचाने के लिए सीना तान कर खड़ा हो गया।